हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आपका गैस चूल्हा कम करने पर बंद नहीं होता, लेकिन ऐसा लगता है कि मानो वह अब बंद हो जाएगा। कम करने पर धप धप की आवाज आती है, कभी पूरा जलता है, कभी आधा। तो आइए अब हम जानते हैं कि हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं और इसके क्या कारण है। तो सबसे पहले मैं छोटे वाले को आपको जलाकर दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सही जल रहा है और कम करने पर बंद नहीं होता है और तेज करने पर यह सही जलता है। अब मैं आपको बड़ा वाला चूल्हा को जलाकर दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि बड़ा वाला हमारा चूल्हा बीच में करने पर तेज जलता है, लेकिन कम करने पर यह धप धप की आवाज आती है, ऐसा लगता है बंद हो जाएगा। अब मैं आपको इसको सामने से दिखाता हूँ कि ये किस तरह से जल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कभी यह पकड़ता है, कभी छोड़ता है, कभी पकड़ता है, कभी छोड़ता है। अगर आपका भी गैस चूल्हा इसी तरह से जलता है तो आइए अब हम जानते हैं कि हम इसे किस तरह से ठीक करेंगे। इसका सबसे बड़ा कारण हमारा बल्ब है। अगर बल्ब हमारा जाम हो जाए तो ऐसी प्रॉब्लम आती है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि यह हमारा बल्ब का अंदर वाला हिस्सा है। अगर इसका छोटा वाला छेदा जाम हो जाए तो ऐसी प्रॉब्लम आती है। अगर बहुत ज़्यादा जाम हो जाए तो यह कम करने से बंद भी हो जाएगा। अगर बड़ा वाला जो छेदा है, अगर बड़ा वाला हमारा छेदा अगर जाम हो जाए तो यह बीच में कम करने पर यह बंद हो जाएगा। अगर हमारा दोनों छेदा जाम हो जाए तो हमारा चूल्हा एकदम नहीं जलेगा। इसमें जो समस्या आ रही है वो छोटे वाले छेद के कारण ही आ रही है। हमारा जो छोटा वाला छेद है लगभग 90% जाम है और 10% जो प्रॉब्लम है वो निपल के जाम होने के कारण होता है। इसमें गैस पूरी तरह से नहीं आने के कारण कभी पूरा जलता है तो कभी छोड़ता है। तो आप इसको अच्छी तरह से छोटे वाले छेदों को साफ कर दें तो आपकी ये प्रॉब्लम समाप्त हो जाएगी। तो आइए अब हम जानते हैं कि इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे। तो सबसे पहले मैं चूल्हे के ऊपर वाले सामान को हटा देता हूँ, नहीं तो यह गिर जाएगा। तो सबसे पहले मैं ये सब सारे सामान को हटा देता हूँ। अब मैं चूल्हे को उलट देता हूँ। यह प्रॉब्लम इस बल्ब से है जो कि यह जाम हो चुका है, जिसमें हम ग्रीसिंग करते हैं। उसके छोटे वाले छेदे को अच्छी तरह से साफ कर दें तो यह हमारा प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले हम इस गैस बल्ब को खोलते हैं। तो हमारा यह गैस बल्ब खुल चुका है, जिसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका जो छोटा वाला छेदा है वो पूरा जाम है, जिससे हमारा यह प्रॉब्लम आ रहा है। तो आप इस छोटे वाले छेद को स्टोव की पिन की सहायता से साफ़ कर दें तो यह प्रॉब्लम आपका सही हो जाएगा। अगर आपका चूल्हा कम करने से बंद होता है तो वह भी ठीक हो जाएगा। तो आप भी इस तरह से छोटे वाले होल को अच्छी तरह से क्लियर कर लें ताकि इसमें थोड़ा सा भी गंदगी ना हो। तो हमारा यह होल अच्छी तरह से साफ़ हो चुका है। अब हम इसमें ग्रीस लगाएंगे। आप जैसे देख सकते हैं कि यह ब्लैक रंग का ग्रीस होता है जो कि इस गैस के लिए आता है। तो आप इसमें अच्छी तरह से चारों तरफ मिला के ग्रीस लगा लें और इस दोनों होल को छोड़कर ही लगाएं ताकि इसमें ग्रीस जाने से फिर से यह प्रॉब्लम करेगा।
जैसे आप देख सकते हैं कि दोनों होल को आप छोड़ दें ताकि इसमें ग्रीस ना जाए। तो आप भी इसी तरह से अपने बल्ब का ग्रीसिंग करें। तो हमारा ग्रीसिंग हो चुका है। अब मैं इसे बल्ब में सेट करूँगा। अगर आपको इसका नट लगाना नहीं आता है तो आप आई बटन में जाकर देख सकते हैं कि इसे हम इसके नट को कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी स्प्रिंग को डालेंगे, उसके बाद इसके आगे वाले नोज़ल को डालेंगे और नोज़ल डालने के बाद ऊपर से हम इसके नट को लगाएंगे। अब हम इसे पेचकस की सहायता से इसे अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है, नहीं तो नट हमारा टूट जाएगा। तो अब यह हमारा सही हो चुका है। अब मैं आपको इसको जलाकर दिखाता हूँ। तो अब मैं इसके बर्नर को इसकी मिक्सिंग ट्यूब के ऊपर सेट कर देता हूँ। तो मैं अब आपको इसे जलाकर दिखाता हूँ कि यह किस तरह से जल रहा है। ये भी मेरा हाई में किया हुआ है। अब मैं इसे लो करके आपको दिखाता हूँ। इसे मैं आपको सामने से दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो पहले कम करने से प्रॉब्लम आ रही थी वो अब नहीं आ रही है। तो इसका कारण हमारा बल्ब का अंदर वाला पार्ट्स है। इसका जो छोटा वाला छेद था वह जाम था, जिससे यह प्रॉब्लम आ रही थी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका छेद जो है पूरी तरह से क्लियर है। अगर आपका ये प्रॉब्लम है तो आप इसी तरह से अपने चूल्हे को ठीक कर सकते हैं। गैस चूल्हे संबंधित कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।